अहद बमनिश्रजीम रहीम मेरे तुम देखने वाले सुनने वाले बहन भाइयों गोसअप इंटरटेनमेंट फाइव पीर साजिद हुसैन शाह की जानब से असलमकूम सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट्स करें लाइक करें आज जो मैं आपके पास मलूम भी लेके आया हूँ और द्रुद पाक के हवाले से भी कि वह दरख़्त जो हज़ुर पाक सल वसम खत्म उनबेयिन के पास खुद चलकर आया और दुरूद सलाम पेश किया एक जिंदगी बदलने वाला वाकया सुने चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट जरूर दीजिएगा हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अनहने फरमाया कि हम लोग रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफर में थे एक अरबी आपके पास आया आपने उसको इस्लाम की दावत दी उस अरबी ने सवाल किया कि क्या आपकी नबूवत पर कोई गुआ भी है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमनबी जी ने इर्शाद फरमाया कि हाँ यह दरख्त जो मत के उनके किनारे पर है मेरी नबूवत की गवाही देगा चुनाचे आप खाती जी वसम ने इस दरख़्त को बुलाया और वह फ़ौर जमीन चीरता तो हुआ अपनी जगह से चलकर बार गाय अगद में हाजिर हुआ और उसने बा बुलंद तीन मरतबा आपकी नबूवत की गवाही दी सुबह फिर सल्ला ख़ातमनबी जीन ने उसको इशारा फरमाया तो वह दरख्त ज़मीन में चढ़ता तो हुआ अपनी जगह पर चला गया

तो मैं औरतों तो को हुक्म देता वो अपने शोरों को सहीदा करें यह फरमा कर आपने उसको सहीद करने की इजाज़त नहीं दी फिर उसने अर्ज का किया कि यार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप इजाज़त दें तो मैं आपके दस्त मुबारक को बोसा दूँ वसल्लम ने उसको इसकी इजाज़त दी चुनाचे उसने आपके मुकदस हाथ को वालीदत के साथ चूम लिया इस तरह हजरत जाब रजी अल्लाह तहते हैं कि सफ़र में एक मंजर पर हजूर अकदर सल्ला फरमाने के लिए मैदान में तशरीफ ले गए मगर कहीं कोई आर की जगह नजर नहीं आई अलबत् उस मैदान में दो दरख्त नजर आए जो एक दूसरे से काफी दूरी पर थे आप दरख्त की शाख पकड़ कर चलने का हुक्म दिया तो वो दरख्त उस तरफ आपके साथ साथ चलने लगा जिस तरह महार वाला ऊँट महार पकड़ने वाले के साथ चलने लगता है फिर आप ने दूसरे दरख्त की टहनी थाम कर उस भी चलने का इशारा फरमाया तो वो भी फिर चल पड़ा दोनों दरख्त एक दूसरे से मिल गए और आप ने उसकी में अपनी हाजत रखा

ने नबूवत ये थी कि आप सरकारें जहाँ से गुज़रते जहाँ से गुजरते इंसान हो वैर इंसानी क़वतें भी आप आपल पर सलाम और दरूद भेजा करते थे ये अल्लाह करीम के अपने महबूब नबी से मुहब्बत का इजहार है कि अल्लाह ख़ुद अपने नबी पर और सलाम भेजता है और अपनी मखलूक को भी इसकी हिदायत फरमाई लेकिन इंसान ऐसा ना कदर और कोई फैम है कि वह अल्लाह की मखलूक को भी उसकी हिदायत फरमाई कि वो अल्लाह की इस हदायत पर अमल की बजाय सलाम पर बैस शुरू कर देता है दरूद सलाम की हमत और फजीलत में हर किसी की भलाई पुशीद है ये हर इंसान की जिंदगी का बेहतरीन अम्बल है जो इसे ईश्क नबी अलैहि वसल्लम से माला माल कर सकता है हदीस मुबारक में आए अल्लाह के नबी सल सल्म के ये मोजात भी मौजूद हैं कि जब दरख्तों और पत्थरों ने भी आप को सलाम किया और दरूद पढ़ा तो उस वक्त हज़रतम ने कहते का, हैं कि हम मक्का में हज़ूर नबी करीम खातमबी सल्लम के हमरा थे आप मक्का के गिरदाह में गए तो रास्ते में जो पत्थर और दरख्त आप सल सल के सामने आता तो वो कहता असलम या रसोल असलम या रसूल आप पर सलाम या अल्लाह पत्थर और पहाड़ों की जानिब से रिसालत अलैहि वसल्लम की खिदमत में सलाम को इमाम बहकी ने भी रिवायत किया है कि हज़रत इब्बाद बयान करते हैं कि मैंने हज़रतलीसम को फरमाते हुए सुना मैंने देखा कि मैं हज़ू नबी वसल्लम के साथ फलां फलां वादी में दाखिल हुआ आप भी पत्थर या दरख्त के पास से गुजरते तो वो कहता असलम या रसोल्ला या रसोल्ला आप पर भी सलाम हो और मैं ये तमाम सुन रहा था उर्दन के शुमारी सहरा में एक दरख्त ऐसा भी है जो गुज्तर चौदह सौ साल से आज भी हरा भरा है और उसके बारे में बताया जाता है कि यह उस दरख्त के नीचे नबी करीम सलम ने आराम फरमाया था उस दरख्त के इर्द गिर्द सैकड़ों किलोमीटर तक कोई दरख्त या पौधा नहीं है और यह दरख्त तन हालात सहरा में खड़ा है जो इस बात का सबूत है कि अल्लाह ने इस दरख्त को आज भी कैम रखा है इस दरख्त को जो एजाज हिस और दरख्त को नहीं जिसकी वजह से इसे साहब

इस दरख्त के करीब ही एक गिरजाघर था जहां खानका में बहरा इनामी अंजीर का बहुत बड़ा आलम मुकीम था यह उस इलाके में बड़ी कदर व मंजर से देखा जाता था बहिरा एक गोशा नशी शख्स था अपनी खानका से बह नहीं निकलता था और शहर के लोगों से उसके रवाबत बिल्कुल नहीं थे उसकी तहकीक थी किधर से नबी आखिर जमा का गुजर होगा चुनाचे वो यहाँ आने जाने वाले हर काफ़िले को खिड़की से भगौर देखा करता था मगर उसे वो हस्ती नजर न आती जैस उसे तलाश थी लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि अब से आयो वका वहां रुका बहिरा ने अपने खान का खिड़की से एक हैरत अंगेज मंजर देखा उसने देखा कि सामने दरख्त के नीचे एक बारह साल लड़का बैठा है दरख्त की शाखियों से धूप से बचाने के लिए उस पर झुकी जा रही हैं और जब वो लड़का उठकर धूप में गया तो बादल का एक टुकड़ा उस पर सायन हो गया साल साल की तहकीक़ और उसके इल्म के मुताबिक उसे उसी दिन उसे हस्ती का इंतजार था वह बड़ी तेज़ी से अपनी ख़ानग से बाहर निकला और काफले में घुस गया काफले के तमाम लोग अपने कामों में मसरूफ़ थे बहिरा उन लोगों से मुखातिब हुआ आप लोग खान का तशरीफ़ ले चलें मेरी तरफ से आप तमाम लोगों की दावत है और खाने का तमाम

बोला मैं इसकी खानका की तरफ रवाना हुए बोला भाइयों मैं चाहता हूं कि आज तुम सब मेरे साथ खाना खाओ तुम में से कोई भी रह ना जाए हम सब तो आ गए हाँ एक छोटा लड़का भी हमारे साथ था जिसे हम वहीं के नीचे छोड़ आए हैं भैया ने कहा नहीं नहीं लड़का है तो क्या हुआ उसको भी बुलाओ वो भी यहीं हमारे साथ खाना खाएगा सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह के आज वो भी हमारे साथ खाना खाएगा भैया क्या बात है आज आपने हमारी दावत की इससे पहले तो कभी नहीं करते थे भीरा ने कहा आप लोग मेहमान हैं हमारे पड़ोस में आकर ठहरे हैं हम पर आप का क्या हमें इस बात का ख्याल करना चाहिए मैंने चाह कि आपके लोगों की कुछ खातर जाए और क्या बात हो सकती थी लोगों ने कहा जरूर कोई बात है चुनाचा बीरा ने एक शख्स खोजे तबू ताल सलाम के डेरे पर भेजा जो वहां जाकर मोहम्मद को साथ लेकर आया बही और तमाम मेहमान बैठे आपका इंतजार कर रहे थे बही की नजर मोहम्मद पर पड़ी तो जब कर रहेगी और वो टक टिकी आपसे सलाम को देखता ही सबसे कसम जो कुछ पूछू बतला देना आपसे कसम ना दीजिए भैया ने कहा अच्छा खुदा की कसम जो कुछ पूछू सब बता देना आपने फरमाया पूछिए क्या पूछते आप बही आपसे आपके ही बारे में मुख्त सवार लगा कुछ मिजाज और तबियत का हर हाँ पूछा कुछ आदात और जवाब देते रहे इतने में आपके अलैहिस्सलाम आपके पास आए आपके पास आए और आपको लेने आ गए भी पूछा ये लड़का तुम्हारा कौन है अबू अलैहिस्सलाम ने कहा ये मेरा बेटा है भैया बोल ये कैसे हो सकता मेरे इल्म के मुताबिक ये तुम्हारा बेटा नहीं हो सकता इस लड़के का बाप ज़िंदा हो ये हो ही नहीं सकता हज़रत अबू तालिब ने कहा अबू तालब असलम ने आपके बारे में बहीरा की मालूम देखी तो दंग रह गए बोले हाँ ये मेरा भतीजा है बहीरा ने कहा और उसका बाप अबू तालिब बोले अभी ये माँ के पेट में ही था कि बाप का इंतकाल हो गया बहीरा बोला तुमने सच कहा तुम्हारा ये भतीजा एक अजीम इंसान होगा और आप खातम नबीसम का हाथ पकड़ कर बा बुलंद कहने लगे ये सरकार दो आलम है ये रब्बिल आलमीन के रसूल हैं अल्लाह ने इन रहमतुल आलमीन बना

साया ख़त्म हो जाता है तो उस दरख्त ने फ़ौर झुक कर आप के सरेदस पर साया कर दिया यह खसूसियत सिर्फ़ अम्बिया इक्राम को हासिल होती है इसके अलावा मैं इन्हें महर नबू से भी पहचान सकता हूँ जो इनके दोनों कंधों के दरमियान होगी ज़ियाफ़त से फारग होकर भैया ने अबू तालब से दरख्वास्त की कि तुम अपने भतीजे को वापस ले जाओ खुदा की कसम जिस हद तक मैंने इन्हें पहचान लिया है अगर रूमी यहूदी इन्हें देख लेंगे तो अलामत नबूत और मोज़ात की मदद से इन्हें पहचान कर इनकी जान के पीछे पड़ जाएंगे यूं अबू तालिब्लम हजूर अक्रम खातबी जी वसल्लम को लेकर काफिला कि हमरा मक् मुकरमा वापस आ गया जदीद साइंस के तजर्बात और तहकीक़त से ये साबित हो चुका है कि शजर और हजर भी शूर रखते हैं मौजूदा जगराफियाई हदूद के मुताबिक ये दरख़त उर्दन में मौजूद है हकूमत उर्दन ने इसके करीब हजात से शाम को जाने वाली इस तजारती शाहराह के आसार भी तलाश कर ली है और इस दरख्त की डॉक्यूमेंट्री भी बनाई है जो नाजरीन इंटरनेट पर देख सकते हैं इसकी अहम निशानी ये है कि सैकड़ों मीर तक लख को दख तपते सहरा में उगा हुआ इतनाहा दरख्त मौजूद है अल्लाह से दुआ है कि हमें वो उस दरख्त की जियारत का मौका अता फरमाए आमीन या रब आलमीन बार जो कुछ मैंने पढ़ा जो कुछ मैंने अदीस का हवाला दिया अगर इसमें कोई गलती कुताही हो गई हो या बार हमें माफ़ कर देना या बार हम गुनाहगार हैं बदकरदार हैं ख़ाकार हैं माफ़ी के तलबगार हैं हमें माफ़ कर देना सब भयात उठा के कर दुआ करते रहे और आमीन करते रहें या बार जो बे उलाद उन्होंने नेक ने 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 उलादा फरमा जो तंग दस्त उनकी तंग दस्ती ख़त्म कर बार जो बेउलाद उन्होंने नेक उलादा फ़रमा बारेला हम सब की मुश्किल ख़त्म कर बरेला हमारे घरों में अपनी रहमत नाजिर कर बारेला तंग दस्तें हमें तंग दस्ती खत्म कर बार अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर या बारेला या बार हमें आका रसूल अल्लाह मदीना अपने घर की सब की नसीब नसीबत फरमा कर बना की ज्यारत नसीबत फरमा या अल्लाह हमें मदद कर हमारी मुश्किल ख़त्म कर अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर या अल्लाह करम कर अल्लाह पाक हम सब का हमसर हो गोसअप इंटरटेनमेंट फाइव को सब्सक्राइब करें कमेंट करें बेलाइक शेयर करें फिर साजिलसैन शाह की जानब से असलम शेयर करें सदकह जारी है शुक्रिया